محمد وآل محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا والشفيع ذنوبنا مولانا أبي القاسم محمد. على آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين المنتخبين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من ليلنا هذا إلى قيام يوم الدين. آمين يا أحكم الحاكمين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صلوات بر محمد وآل محمد. بزرگان محترم اور عزاداران سید الشہداء، محفل الاسر لاس انجلس میں آج کی تقریر اپنے پانچویں مرحلے میں داخل ہو رہی ہے. گزشتہ تقاریر آپ کی اذہان عالیہ میں محفوظ ہوں گی کہ ہم مسلسل فطرت الہی، فطرت دین، فطرت انسانی پر گفتگو کر رہے ہیں، اور کل تک ہم نے اس بات کو جانا کہ خدا کی معرفت فطری ہے، وجود خدا کی تلاش فطرت انسان میں رکھی گئی ہے، لیکن خدا تک پہنچنے کے بعد کہ وہ ایک ہے، اس نے اس کائنات کو بنایا ہے، اس کے وجود کی دلیلیں تو مل جاتی ہیں، معرفت کی دلیل نہیں ملتی ہے، کیونکہ یہ کائنات اپنی تمام تر نشانیوں میں اس لائق نہیں ہے کہ وہ خدا کی معرفت کرا سکے، پہچان کرا سکے. یہ پوری کائنات فقط یہ بتا سکتی ہے کہ کوئی ہے جو جس نے اس کو بنایا ہے، مگر وہ خدا ہے کیسا، اس کی صفات کیسی ہیں، اس کا جمال کیسا ہے، اس میں کمالات کون کون سے ہیں، یہ وہی بتا سکتے ہیں کہ جو خدا سے قرب میں سب سے زیادہ ہوں. ہم لوگوں نے اس بات کو واقعاً طے کر لیا تھا الحمدللہ اور اہل بیت کے تصدق میں کہ قرب کے معنی نہ زمانی ہیں نہ مکانی ہیں. نہ قرب اللہ سے زمانے سے نزدیک ہو کے حاصل ہوتا ہے، نہ خدا معاذ اللہ کسی مکان میں ہے، کسی سپیس میں ہے، کسی جگہ پہ ہے کہ ہم وہاں پہنچ جائیں تو ہم اللہ کے قریب ہو جائیں گے. آپ کو یعنی شریعت نے واجب کیا ہے کہ ہر عبادت سے پہلے، ہر نیک کام سے پہلے قربتاً اللہ کی نیت ہونی چاہیے. کل ہم نے یہ جانا کہ قربت سے مراد یہ ہے کہ اللہ کی صفات کو بندہ اپنی ذات میں اس قدر سمو لے کہ اس کی ذات سے خدا کی صفتوں کا ظہور ہونے لگے. اب یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کتنا اس خدا سے اپنے کو قریب کر پا رہے ہیں. ظاہر سی بات ہے کہ جو جتنا زیادہ علت تامہ، ایک اسپیشل ورڈ ہے فلسفے کا، یعنی وہ کاز جو ایبسولیوٹ ہے، وہ افیکٹ کے جو اس سے سب سے زیادہ قریب ہوگا، وہ سب سے زیادہ خدا کے کمال کو اپنے اندر ظاہر کر سکے گا. ایک لاجیکل بات ہے، جو انسان جتنا زیادہ اچھائیوں سے قریب ہوگا، اچھائیاں اس کے اندر اتنی پروپورشن میں ریفلیکٹ ہوں گی، اور جو انسان برائیوں سے قریب ہوگا تو برائی اس کے وجود سے ظاہر ہونے لگے گی. مگر جہاں پہ ہم لوگوں نے اس بات کو روکا تھا اور معراج کا تصور دیا تھا کہ اللہ سے ملاقات کرنے کو رسول اللہ نہیں گئے تھے، معاذ اللہ کہ وہ کہیں بیٹھا اور اس کو دیکھنے گئے ہوں، نہیں، وہاں معاملہ کچھ اور تھا. خدا ولی ہے اور خدا نے اپنی ولایت کے اختیارات کو اپنے دونوں بندوں کو عطا کر دیا. یہاں تک ہماری بات ختم ہوئی تھی. آج کیونکہ شب جمعہ ہے
और मैं जब से यहाँ आया हूँ दुआए कुमैल के फ़िक्रात मेरे कान में जा रहे थे, खुश नसीबी थी कि मौलाए मुत्तकियान के फ़िक्रे कानों में जा रहे थे। मैं उसी हवाले से मौलाए मुत्तकियान की मदद से दुआए कुमैल के सहारे से चंद फ़िक्रे आपके सामने पेश करके और असल मतालिब पे आता हूँ। एक सलावात बर मुहम्मद व आले मुहम्मद। हकीकत में आप जाने तो खुदा की सिफतों का जहूर, कामिल जहूर अहले बैत अतहार से हुआ है। ये अलग बात है कि जिसके अंदर जिस सिफत का ज्यादा जहूर हुआ वो उस लकब से पुकारा गया। आप जानते हैं, मेरे बच्चों की मालूमात के लिए, छोटे भाइयों की मालूमात के लिए, कि मोहम्मद और महमूद में फर्क क्या है। खुदा को महमूद कहा जाता है, बंदे को मोहम्मद कहा जाता है। अजीजों, जब कोई बंदा अगर मोहम्मद जैसा भी हो, जो इंसानियत की मेराज पे हो, जिससे बुलंद और जिससे अजीम कोई मखलूक खुदा ने पैदा ही न की हो, जब वो खुदा की तारीफ करने चले तो क्योंकि वो बंदा है और वो खालिक है, लिहाजा ये फर्क हमेशा बाकी रहेगा। बंदा अपनी बिसात और अपने कमाल भर जब खुदा की तारीफ करता है तो प्लेन तारीफ होती है, सादी तारीफ होती है। जिसकी प्लेन और सादी तारीफ की जाए उसे महमूद कहा जाता है, और जब खुदा अपने बंदे की तारीफ करने पे आ जाए तो वो खालिक जो खालिक कुल है, जब वो एब्सोल्यूट पावर अपने बंदे की तारीफ करने को आता है तो जुज जुज की तारीफ करने लगता है। कभी जुल्फों की तारीफ वल्लैल से करता है, कभी चेहरे की तारीफ वशम से करता है, कभी हाथों की तारीफ करता है, कभी मोहम्मद सो जाए तो सोने की अदा की तारीफ करता है, कभी चादर ओढ़ लें तो या अय्युहल मुद्दस्सिर कह के बुलाता है, कभी कमली ओढ़ लें तो या अय्युहल मुज़म्मिल कह के बुलाता है। अजीजों, मोहम्मद उसे कहते हैं जिसके जुज जुज की तारीफ की जाए। सलावात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। महमूद उसे कहते हैं जिसकी सादी तारीफ हो। इसलिए कि खुदा की हम तारीफ करें तो कैसे करें, हमारी अकलें उस तक पहुंच नहीं पाती हैं, वो हमारी अकलों से छुपा हुआ है। अहले बैत ने भी जो तारीफ की है तो खुद एतराफ़ किया है कि ये तेरी बड़ी सादा तारीफ है। लेकिन जब अल्लाह किसी बंदे की तारीफ करने पे आए, जब वो तारीफ करता है तो किसी को मुजतबा बना देता है, किसी को मुर्तज़ा बना देता है, किसी को बाकिरुल उलूम बना देता है, किसी को सादिक आले मोहम्मद बना देता है, किसी को काजिम बना देता है, किसी को रज़ा का मजहर बना देता है, किसी को नकी बना देता है, किसी को तकी बना देता है, किसी को अस्करी हैबत अता कर देता है, और किसी को सरापा महदी बना के दुनिया में भेज देता है। एक सलावात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। तो ये बंदगाने खुदा, इन्होंने दरअसल मारफत हकीकी, मारफत तौहीद करवाई। अब आप दुआए कुमैल के फ़िक्रे फ़िक्रों का अंदाज़ा लगाएं। अजीज़ों, जो ये शब है, शब जुमा, हकीकतन आपको दो रकत नमाज शुक्राना हर शब जुमा को अदा करना चाहिए कि आप जिस दर से वाबस्ता हैं वहाँ की नेमतें ऐसी हैं कि पूरी कायनात एक तरफ और ये नेमतें एक तरफ। एक तस्करा आ गया है तो आपके दिलों को खुशी अता करने के लिए और मोहम्मद व आले मोहम्मद की मोहब्बत को ज्यादा बढ़ाने के लिए किसी ने मौला से आए कहा, मौला मैं बहुत गरीब हूं, शब जुमा के हवाले से। कहा, क्या परेशानी है तुझे? कहा, मौला मैं बहुत नादार हूं, फकीर हूं, मेरे पर बहुत कर्ज है, मेरे पास दुनिया नहीं है, मेरे पास माल नहीं है, दौलत नहीं है, मैं बहुत कमजोर हूं, बहुत फकीर हूं। देखिए मौला इम्तिहान कैसे लेते हैं, आप मोहब्बत का अंदाज़ा लगाएं। मौला ने कहा, ये सुन, मैं तुझे अमीर बना दूंगा, तुझे दौलत चाहिए, ले मेरे घर में ये अशरफियाँ रखी हुई हैं, ये ले जा, मगर एक शर्त है। कहा, सरकार शर्त क्या है, फरमाएं। कहा, शर्त यह है कि तेरे दिल में जो हमारे लिए मोहब्बत और खुनकी है तेरे दिल में, वो मेरे हवाले कर दे, ये दौलत ले जा। रुक जाता है। तो सरकार, ये तो नहीं हो सकता। कहा, अच्छा, मैं दाम को बढ़ा रहा हूँ, मैं तुझे पूरे मदीने की दौलत अता करता हूँ, तुझे वालिये मदीना बना देता हूँ, हुकूमत मदीना तुझे अता कर देता हूँ, वो मोहब्बत मेरे हवाले कर दे,
का सरकार अब भी का अच्छा, मैं हुज्जत खुदा हूं, तू जानता है मेरे इख्तियार में जमीन और आसमान की कुंजियां हैं, खजाने मेरे इख्तियार में हैं, मैं तुझे इस जमीन की बादशाहत अता करता हूं, मोहब्बत मेरे हवाले कर दे। क्या सरकार अभी भी नहीं कहा हफ्ते अकलीम की दौलत यानी सातों आसमान और सातों जमीनों की बादशाहत और दौलत और जितना खजाना तसव्वुर में आ सकता है सब तेरे मैंने हवाले किया, मेरी मोहब्बत मुझे वापस दे दे। जब अब भी उसने इनकार किया तो एक वजूह उनके चेहरे पे एक कैफियत आई, रावी कहता है कि सादिक आले मोहम्मद के चेहरे पे एक गजब की कैफियत आई, कहा आइंदा से अपने को गरीब मत कहना, तूने खुद ही अपनी वैल्यू को बता दिया, यानी जिसके सामने कायनात की दौलत हेज हो जाए उस मोहब्बत को रखने के बाद अपने को गरीब कहता है, तूने खुद ही अपनी वैल्यू का अंदाजा बता दिया, तू कितना अमीर है कि तेरे दिल में मोहम्मद और आले मोहम्मद की मोहब्बत पाई जाती है, आइंदा से अपने को गरीब न कहना। एक सलावात पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। ये वो मोहब्बत है, रुबान जाए कि कायनात की दौलतें एक तरफ, पूरी कायनात एक तरफ, लेकिन बंदे मोमिन अली इस मोहब्बत से जुदा होना बर्दाश्त नहीं कर सकता। इमाम ने क्या क्या फरमा दिया, चंद फकरे दुआए कुमैल के हवाले से करके बात को अगली मंजिल तक पहुंचाता हूं। देखें दुआ की शुरुआत, और मेरा ये शिकवा भी है, मुमकिन है यहाँ होता हो, हिंदुस्तान पाकिस्तान में शायद बहुत कम होता है, कि इन दुआओं को जो सरमाया हमारे पास है वो सहीफ़ कामिला हो, सहीफ़ सज्जादिया हो, नहजुल बलागा हो, या इसके अलावा और जो मासूमीन से दुआएं हम तक पहुंची हैं, इन पर बाकायदा डिस्कशंस होने चाहिए, इनकी तशरीह और तफसीर होनी चाहिए। इसलिए कि बहुत माजरत के साथ हमारा कल्चर ये बन चुका है कि हम दुआ को फ़कत लिप सर्विस समझ रहे हैं। अंदाज़ा लगाएं कि आखिर आइम्मा ने यह दुआ तालीम क्यों किया, क्या फ़कत दोहराने के लिए? इससे इनकार नहीं है कि इन अरबी के फकरात को दोहराने से फ़ायदा होता है, लेकिन हदफ अगर फ़ायदा, मैंने कल कहा था कि मोहब्बत की वादी में प्रॉफिट एंड लॉस नहीं देखा जाता है। हम अक्सर लोगों की मोमिनीन की आदत होती है ना कि दुआ से पहले एक फुट नोट पढ़ते हैं कि देखें इसका फ़ायदा क्या है, क्या सवाब मिलेगा इसका। बिल्कुल नफसियाती बात कर रहा हूँ, अर्ज़ कर रहा हूँ ये मेरे साथ भी होता है, हकीर हूँ, गुनहगार हूँ। देखें मौला ने क्या फरमाया, इसको पढ़ने के बाद 1000 ये मिल जाएगा, इतनी सवाब मिल जाएगा, ये दरवाजे खुल जाएंगे, ये नेमतें हो जाएंगी, दुनिया की लिस्ट लिखी हुई है ना। तो आप बताएं कि जहन के अंदर अगर फकत सवाब और फकत फायदा ही रह गया तो मकसद, कल जुमला याद रखिएगा, अहले बैत ने क्या फरमाया, मजदूरों वाली इबादत मत किया करो। है ये इबादत, अल्लाह इसका जजा देगा इसकी, मगर अहले बैत अपने चाहने वालों से कह रहे हैं कि उनकी इबादतों को मेराज होना चाहिए, थोड़ी सी बुलंदी होना चाहिए, यानी प्रॉफिट और लॉस, नुकसान और फायदे से उठ के अल्लाह की मोहब्बत के लिए इबादत करो। इसलिए इबादत ना करो कि वो हमको जन्नत दे दे, इसलिए इबादत ना करो कि इस दुआ से ये मादी फायदे हमको मिल जाएंगे। दुआ का असल मकसद क्या है, इंसान के कल्ब और रूह में इनकलाब पैदा करना। अगर ये इनकलाब नहीं पैदा हो रहा है, और क्यों पैदा होगा, अरबी जबान है हमारी जबान नहीं है, हम जानते नहीं हैं, इतना वक्त नहीं है कि तर्जमा पढ़ सकें, जब नहीं पढ़ सकते तो फकत अल्लाहुम्मा वसअत कुल्ल शय कहा, बिरहमतिकल लती वसअत कुल्ल शय कह के आगे बढ़ गए। इसके अंदर जो माना समंदर पिन्हा है माना के, क्या मालूम क्या कह गए मौला। जरूरत है कि दुआए कुमैल की तशरीह की जाए। मैं अपनी औकात भर, अपनी बसात भर चंद जुमले आपके हवाले करना चाहता हूँ अपने नफ्स के लिए पहले, कि आइए देखें कि अहले बैत अथार ने मारिफत खुदा कराई कैसे है, और लोगों से क्यों जुदा है आपका दीन, आपकी शरीयत और आपका मकतब। और जिस दिन आपको अपने मकतब से सच्ची मोहब्बत और मारिफत हो जाएगी, अहले बैत अथार आपकी जिंदगी का इंटीग्रल पार्ट बन जाएंगे। एक सलावात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। किसी ने बड़ी प्यारी बात कही है कि जब अहले बैत अथार दुआ का तरीका सिखाते हैं, सलीका सिखाते हैं,
तो वो अल्लाह की हकीकी मारिफत रखते हैं, लिहाजा वो जानते हैं कि मशीयत के लिहाज से कैसे बात की जाती है। मिजाज शना से मशीयत है ना। मैं एक छोटी सी मिसाल दूं, एक इंसान यहाँ का टेम्पोरल पावर रखता है, यहाँ का डीएम हो, यहाँ का सीएम हो, यहाँ के कोई एक बड़ी अथॉरिटी हो, जैसे जैसे ताकत बढ़ती है प्रोटोकॉल ज्यादा बढ़ने लगता है, किसी डीएम से, किसी सुपरिंटेंडेंट इंजीनियर से, किसी एसपी से, डीएसपी से, प्राइम मिनिस्टर से, सीएम से बात कैसे करनी है, उसका डिक्शन, उसकी लैंग्वेज, उसके प्रोटोकॉल डिफरेंट होते हैं। आप ऐसे ही नहीं सब झुका के पैर हिला के चले गए कि और सुनिए जनाब क्या हाल है आपके, आज सीएम साहब कैसे मिजाज हैं आपके, नहीं, तरीका है। वहाँ जो लोग राइटिंग जानते हैं कि आप जब किसी अपने बड़े अथॉरिटी को एप्लीकेशन लिखें तो उसकी जबान बदलने लगती है, रजिस्टर ऑफ वर्ड्स बदलने लगते हैं, अंदाज़े बयान बदलने लगता है। आप फॉर्मल राइटिंग में इनफॉर्मली उनको एक ख़त नहीं लिख सकते हैं। आप जिस बारगाह में वो खत जा रहा है उसका एक तरीका, एक प्रोटोकॉल है। अब आप ये बताएं, हम खाती गुनहगार बंदे, अगर अहले बैत अथार हमको सलीक़े दुआ, तरीक़े इबादत ना सिखाते तो हम ये समझ रहे होते कि हम उसकी बारगाह में उसकी हमद कर रहे हैं, वो उसकी बारगाह में उसकी मनकसत हो रही होती, उसकी बारगाह के खिलाफ बातें जा रही होती। हम क्या जाने कि उससे कैसे बात की जाती है। इस सलीका अहले बैत ने सिखाया। क्या प्यारी बात किसी आलिम ने कही कि अहले बैत जब दुआ का सलीका सिखाते हैं तो अल्लाह की रहमत को घेरते हैं, रहमत खुदा को जोश दिलाते हैं। और ये जुमला, पहला जुमला ये बता रहा है कि पाक है वो परवरदिगार के जिससे मैं दुआ कर रहा हूं, जिसकी रहमत हर शय को ढांके हुए है। अल्लाह के गजब का तस्करा नहीं है। वो और मजाहिब होंगे जो अल्लाह के गजब से बात शुरू करते होंगे। इस्लाम और अहले बैत का तुर्रे इम्तियाज यह है कि यहां मोहब्बत और रहमत से बात शुरू होती है, डरा के और धमका के और जबर और कंपल्शन से बात नहीं शुरू होती है, बल्कि दिलों को टटोला जाता है कि अगर तुम्हें अल्लाह की मारिफत चाहिए तो मोहब्बत के रास्ते से हम तक चले आओ, हम तुम्हें खुदा तक पहुंचा देंगे। जबर के रास्ते से नहीं आओ, कंपल्शन के रास्ते से मत आओ। अब आगे दुआ बढ़ी और अहले बैत मौलाए कायनात ने दुआ के फकरे सुनाए। अब देखिए वो गुनाह जो हमारी जिंदगी पे असर करते हैं। आज की शब तौबा की शब है, गुनाहों से तौबा की शब है। क्या फरमाया पहला जुमला, अल्लाहुम्मा ग़फिर लिय्ज़ुनूब अल्लती तहत कुल इस्म, परवरदिगारा उन गुनाहों को मुआफ कर दे जो मेरी इज्जत पर बट्टा लगा देते हैं, जो मेरी इज्जत को तार तार कर देते हैं। परवरदिगार उन गुनाहों को बख्श दे। अगला जुमला सुने, अल्लाहुम्मा ग़फिर लिय्ज़ुनूब अल्लती तहबिसु दुआ। हकीकतन ये कोई जान ही नहीं सकता था, पूरी कायनात मिल जाए तो इस हकीकत से पर्दा नहीं उठा सकती अगर अहले बैत ना बताते कि दुआएं ऊपर जाके, जो आप दुआ करते हैं तो ऊपर जाके वो हब्ज सफोकेट हो जाती हैं, पहुंच ही नहीं पाती अर्शे इलाही तक। तहबिसु दुआ, क्यों? गुनाह इतने ज्यादा होते हैं कि वो दुआ को उठने ही नहीं देते हैं, दुआ को बांध के रख लेते हैं। परवरदिगार उन गुनाहों को बख्श दे जो दुआओं को सफोकेट कर देते हैं। तहबिसु दुआ, आप बताएं, इंसाफ से बताएं, इस हकीकत को सिवाय मारिफत हक्का रखने वाले और कोई बता सकता है, सिवाय अहले बैत के कोई जान सकता है कि दुआ ऊपर जाती ही नहीं है अगर गुनाह ज्यादा इंसान कर रहा हो। वो समझता है कि मैंने दुआ कर दिया, अपना फरीजा अदा कर दिया, अब वो सुन लेगा। तुम्हारी दुआ गई नहीं उस तक, इसलिए कि तुम्हारे गुनाहों ने जाके एक ऐसा एटमॉस्फेयर बना दिया है कि दुआ उसके अंदर घुटन महसूस कर रही है। अगला जुमला, अल्लाहुम्मा ग़फिर लिय्ज़ुनूब अल्लती तुन्ज़िलुल बला, परवरदिगार उन गुनाहों को बख्श दे जो तेरी बारगाह में जब जाते हैं तो बलाओं के नुज़ूल का जरिया बन जाते हैं। हम समझते हैं कि गुनाह करके आजाद हो गए, ये गुनाह बलाओं को हम पर नाजिल करवा देते हैं। तुन्ज़िलुल बला, गुनाहों के जरिए बलाएं भी नाजिल होती हैं। अब इंसान को शिकवे की जरूरत नहीं है कि मेरी दुआ क्यों नहीं कबूल हो रही है, परवरदिगार मैं परेशान हूं तो सुनता क्यों नहीं है, परवरदिगार आवाज देगा दुआए कुमैल ने, मेरा बंदा क्या पर्दा उठा रहा है, देखो आके तुम्हारे गुनाह ही इतने ज्यादा है कि तुमने अपने गुनाहों के जरिए बलाओं को अपनी जिंदगी में दाखिल कर लिया है। मौला अब ये इरशाद फरमाते फरमाते मैं चंद जुमले और मैं मंजिल पे आ रहा हूं। आप देखें कि इतने एतराफ के बाद क्या किसी में मजाल है
कि खुदा से डायरेक्ट बात कर सके जब इतना गुनहगार बंदा हो। अब मौलाए कायनात सलीका सिखा रहे हैं गुनहगार बंदों को, देखो मासूम हूं मैं, इस्मत कुबरा पे फायज हूं, लेकिन जब अपने और खुदा का रिश्ता सोचता हूं तो अस्तगफार क्यों करता हूं। ये शायद जो बच्चों के जहन में ख्याल आता हो कि जब ये मासूम हैं, इनसे गुनाह हो नहीं सकता, ये गुनाह के करीब नहीं जा सकते, तो फिर ये तौबा और अस्तगफार करते क्यों हैं। और ये सवाल मुखालिफ और दुश्मन आपसे बहुत पूछता है कि आप अपने आइम्मा को मासूम कहते हैं तो फिर ये इतनी सख्त दुआएं, गुनाहों का एतराफ, क्या माजल्ला ये दिखावा और बनावट है? क्या जवाब है इसका? बड़ा सख्त सवाल है ये, और अकीदे को हिला के रख दे अगर जड़ें मजबूत ना हो। अहले बैत था परवरदिगार मेरे गुनाहों को बख्श दे, अहले बैत आप तो गुनाह करते नहीं है, ये कौन से गुनाह हैं? माजल्ला माजल्ला, आप तो आयत तत्हीर के मिसदाक हैं, तत्हीर का पहरा है, अल्लाह ने आपसे हर तरह के गुनाह, हर तरह के रिस और हर तरह की बुराई को दूर रखा है और आपको पाको पाकीजा रखा है, जैसा कि हक है पाको पाकीजा रखने का। तो मौला ये गड़गड़ाना कैसा उसकी बारगाह में? एक रुख जो उलमा ने बताया वो ये कि ये तालीम इंसानियत के लिए है, हमें और आपको तालीम देने के लिए है कि जब बारगाह खुदा में आओ तो इस तरह तरह गड़गड़ाओ, इस तरह अपने गुनाहों का एतराफ करो, इस तरह अपनी कमजोरी का एतराफ करो। दूसरा एंगल जो उलमाए इरफान ने बताया वो ये कि अहले बैत अथार बेशक मासूम हैं, लेकिन जब वो अपने को और खुदा की मंजिलत और उसके इरफान को देखते हैं तो अपने को कम पाते हैं, अपने को नीचा पाते हैं, अपने को बंदे जलील और हकीर पाते हैं कि वो खुदा अलीयुल आला है, ये बंदा बहुत हकीर है। इस हकीर और इस हकारत को जब सामने रखते हैं तो अस्तगफार की तस्बीह पढ़ने लगते हैं कि वो कितना करीम, कितना बुलंद है और ये बंदा कितना हकीर है। लिहाजा यही राज है बंदगी का। अहले बैत ने क्या बताया? जितना ज्यादा तुम अपने आप को खुदा की बारगाह में हकीर करते चले जाओगे, अल्लाह जो अलीयुल आला है वो तुमको उठाता चला जाएगा। सलावात दर मोहम्मद व आले मोहम्मद। तो अब क्या फरमाया? अब देखें आप किस तरह रहमत को घेर रहे हैं, और वाकई आंसू निकलने की चीज़ है, इंसान अगर सोच ले तो तड़प जाए। मौला ने एक नक्शा खींचा है कि परवरदिगार अगर तूने मेरे एतराफ़ गुनाह के बावजूद, ऐसे गुनाह के जिन्होंने मेरी कमर को तोड़ दिया है, मैं बेहद नादिम हूँ अपने गुनाहों पर, अगर तूने मुझे अहले जहन्नम में रख भी दिया, अहले जहन्नम में भेज भी दिया, तो मैं अहले जहन्नम के दरमियान सदा बुलंद करूंगा फरियाद की और तुझसे कहूंगा क्या परवरदिगार, मैं तुझे जो रहीम और करीम जानता हूं तो तेरी रहमत से ये बहुत दूर की बात है कि तू उस जबान को जला दे जो जिसने तेरा कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ा हो। आप इरफान अहले बैत देखें, कहते हैं ए परवरदिगार अगर तूने मुझे अहले जहन्नम के दरमियान रख दिया तो मैं इस पेशानी का वास्ता दूंगा कि तू कैसे उस पेशानी को जला सकता है जो तेरी बारगाह में सजदे पे सजदा करते हुए नजर आती हो। बारेला मुझे तेरे करम और तेरे फजल से ये उम्मीद नहीं है कि तू उन जबानों को जला देगा जो कलमे तौहीद को बुलंद कर रहे थे, तो उस पेशानी को जला देगा जो तेरी बारगाह में सजदा कर रहे थे, तो उन आज़ा को कैसे जला सकता है कि जो तेरी बारगाह में सजदे की शक्ल में और नमाज की शक्ल में हाजिर हो रहे थे। परवरदिगार तेरी रहमत से बहुत दूर है ये बात कि तू इंतकाम ले। मैं बात को खत्म कर रहा हूं। क्या प्यारी बात कही है, कहा परवरदिगार अगर तूने अहले जहन्नम में से बुग्ज और हसद और कीना रखने वालों को जहन्नम में डालने का वादा न किया होता तो तेरी रहमत का तकाजा था कि जहन्नम को बुझ जाना चाहिए था। तू इतना करीम है, इतना रहीम है, तू इतना फजल व करम वाला है कि तेरे रहमत का तकाजा है कि जहन्नम की आग को अब तक बुझ जाना चाहिए था, मगर तूने वादा किया है कि कुफ्फार व मुशरिकीन और हमसे अहले बैत से बुग्ज रखने वालों को तू जहन्नम में ला के रखेगा, लिहाजा तूने जहन्नम हमारे दुश्मनों के लिए बनाया है और हमें तेरी जन्नत में दाखिले का मौका अता कर दे।
تو عزیزو دعائے کمیل کے یہ فقرات اور شب جمعہ کہ جب ہمارے مرحومین کی روحیں ہمارے دروازے تک آتی ہیں, گھروں تک, بالخصوص ماں باپ کی روحیں, ان کے وہ ماں باپ کی جو دنیا سے چلے گئے ہیں, وہ ہر شب جمعہ اللہ سے اجازت لے کے اپنے بچوں کے گھر پہ آتے ہیں کہ دیکھیں ہماری اولاد ہماری تربیت پر باقی ہے یا نہیں ہے. اس ماڈرن سینچری میں اس وقت بہت بڑا یہ المیہ, بہت بڑی پرابلم ہے کہ ہم ایسی اولاد کی تربیت کریں جو ہمارے جانے کے بعد ایصال ثواب ہم کو کرتی رہے. اگر عزیزوں بتائیں آپ, شاید پیسے کا کمانا یا جاب کا حاصل کرنا اتنا مشکل نہیں ہے جتنا ایک لائق اولاد کی تربیت کرنا ہے. اگر میں غلط نہ ہوں تو پیسہ کمانا آسان ہے, رزق کمانا آسان ہے, لیکن آپ دنیا کی تمام آسائشوں کو گھر میں لا کے رکھ دیں, گھر میں اپنے لیبوریٹری بنا دیں, گھر میں ایک بہت گرانڈ لائبریری لا کے رکھ دیں, گھر میں سارے اکوپمنٹس لا کے رکھ دیں, یہ تمام چیزیں لا کے رکھ دیں, لیکن اس کی گارنٹی نہیں ہے کہ یہ بچہ اہل ایمان میں سے ہوگا, یہ بچہ لائق نکل جائے گا. جو میں حالات اس زمانے کے دیکھ رہا ہوں, آپ مجھ سے بہتر ہیں, مجھ سے بزرگ بیٹھے ہیں یہاں, آج بچوں کو یہاں تک نہیں معلوم ہے کہ سورہ فاتحہ پڑھا کیسے جاتا ہے. بمبے کا واقعہ ہے کہ ایک صاحب کی مٹی تھی اور قبر میں دفن آخری وقت تھا, لاش کو اتارا جا رہا تھا, مٹی دی جا رہی تھی, اور جو ان کے صاحبزادے تھے ان کا اچانک فون بجا اور اس کے اندر سے گانے کی رنگ ٹون بجی. تو کسی مولانا نے کہا کہ آخری وقت میں تو اپنے باپ کے گناہوں کو نہ بڑھاؤ, جب تمہارا باپ اس لیے بیٹھا ہے کہ منکر نکیر کے سوالوں کا جواب دے, اور مولانا ابھی تلقین پڑھیں گے یعنی کوسچن پیپر کو آؤٹ کریں گے, دیکھو سوالات کیا ہونے جا رہے ہیں, اہل بیت کا کرم ہے جو سوالات وہ پوچھے گا پہلے سے جواب نوٹ کر لو. تم آخری وقت میں اس کو ان فحش گانوں کی آوازوں کو سنا رہے ہو, اور جب مولانا نے کہا کہ بیٹا سورہ فاتحہ پڑھو تو وہ دھیمے دھیمے لپس کو ہلانے لگا, کچھ بدبدانے لگا. مولانا نے سوچا پتہ نہیں یہ جانتا ہے کہ نہیں جانتا ہے, ایک بار پوچھ لو اس سے. تو وہ شرم سے سر جھکائے کھڑا تھا کہ آئی ڈونٹ نو ہاؤ ٹو ریسائٹ سورہ فاتحہ. اب یہ مرحوم ان کے اوپر کیا گزر رہی ہوگی, بہت پیسہ کمایا, بڑی دولت کمائی, گھر کے اندر آسائش اور فیسلٹیز کو لا کے رکھ دیا, لیکن اولاد کو سورہ فاتحہ نہ سکھا پائے. بیسٹ ایجوکیشن تو عطا کر دی, لیکن جب قرآن و اہل بیت کی تعلیم کی بات آئی تو اس وقت کہتے تھے کہ یہ آرتھوڈاکس ہے, ہمارے لحاظ سے صحیح نہیں ہے, اس کو فقط قرآن رٹا دینا چاہیے, میں نے ٹیوٹر لکھوا دیا ہے. تو ٹیوٹر آتے تھے, پڑھاتے چلے جاتے تھے. یہ بچہ, اب بتائیں آپ کہ آج شب جمعہ کے حوالے سے ایصال ثواب کی کتنی اہمیت ہے. آج کچھ نہیں پہنچ سکتا ان تک سوائے سورۃ الفاتحہ اور قرآن خوانی کے. اور اگر اولاد کو یہ قرآن خوانی نہیں آتی ہے, جس اہل بیت نے آپ کو حیات طیبہ عطا کیا ہے, حیات طیبہ کا کیا مطلب ہے, پاک و پاکیزہ زندگی, کیا اچھی غذا کھانے کو پاک و پاکیزہ زندگی کہا جاتا ہے؟ آپ نے حلال غذا لا گھر میں رکھ دی, اس سے پاک و پاکیزہ زندگی وجود میں آ جائے گی, ایک سٹیپ ہے. لیکن اگر اولاد نماز نہ پڑھتی ہو, روزہ نہ رکھتی ہو, ایصال ثواب نہ کر پائے, سورہ فاتحہ بھی نہ پڑھ پائے, اور ماں باپ دنیا سے چلے جائیں اور قبر میں شب جمعہ انتظار کر رہے ہوں اور روحیں گھر کے باہر کھڑی ہوں کہ میری اولاد مجھے سورہ فاتحہ بخش دے اور اولاد کہیں اور زندگی کے پلیجرز میں انوالو ہو. تو اہل بیت کا مکتب کیا سکھا رہا ہے, قربان جائیں ہماری جانیں ہمارے ائمہ پر. پتہ نہیں کتنی حدیثیں ہیں جو اس وقت مجھے یاد ہیں, ائمہ نے ارشاد فرمائی ہیں کہ ادبو اولادکم, امام فرما رہے ہیں اپنی اولاد کی تربیت کرو, کس طریقے سے, قرآن کے ذریعے سے, ہمارے ذکر کے ذریعے سے. جب یہ 5 سال کا ہونے لگے تو اس کو نماز کے لیے اپنے ساتھ کھڑا کرو, تم کو دیکھ کے نماز کا شوق پیدا ہوگا. قربان جائیں اہل بیت کو. بڑی بہت پہلے سے کسی نے مولا سے آ کے پوچھا کہ مولا یہ بتائیں میں اپنی لڑکی کی تربیت کب کروں, اپنے بچے کی تربیت کب کروں. کہا اس کی ولادت سے 18 سال پہلے. شاید کوئی نئی بات ہو آپ کے لیے. کہا فرمایا 18 سال پہلے؟ کہا پہلے اس ماں کی تربیت ضروری ہے جس کی گود میں یہ بچہ آئے گا,
जो पहला स्कूल बनेगा, पहले उस माँ की तरबियत करो, जब वो इस लायक हो जाए तो इसकी गोद में ये अमानत इलाही सौंपो कि इस माँ अपने बच्चे को मोहम्मद व आले मोहम्मद के फजाइल और उनकी मोहब्बत और शरीयत की पाबंदी सिखा के इस लायक बना दे कि बच्चा जब इस दुनिया में बड़ा हो तो माँ बाप के लिए कुछ काम कर सके। सलावात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। खुश नसीब है वो माँ बाप जो अपने बच्चों को फर्श अज़ा पे लेके आते हैं। मैं जानता हूँ कि जो यंगस्टर्स यहाँ बैठे हैं इनको बहुत ज़रा मेरी बात समझ में नहीं आती है, ज़बान की प्रॉब्लम्स हैं, क्या करूँ, मैं अंग्रेज़ी में बात कर नहीं सकता बहुत ज़्यादा वरना मज़ा नहीं आएगा, जो कैफ है उर्दू ज़बान का। और मैं यहाँ से एक और रिक्वेस्ट करके जा रहा हूँ, अगर मेरी बात की कोई अहमियत हो तो मैं इन बच्चों से रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि बेटा जब तुम अपनी रोज़ी और जॉब के लिए मुश्किल तरीन सब्जेक्ट्स को पढ़ सकते हो तो आसान सी ज़बान उर्दू भी सीख सकते हो। मैं बहुत बहुत जसारत कर रहा हूँ, अगर आप कैलकुलस पढ़ सकते हैं, ट्रिग्नोमेट्री पढ़ सकते हैं, मैकेनिक्स पढ़ सकते हैं, रोबोटिक्स पढ़ सकते हैं, जो मुश्किल तरीन सब्जेक्ट्स हैं, क्वांटम मैकेनिक्स पढ़ सकते हैं, तो उर्दू क्यों नहीं सीख सकते? जहाँ पेट का मामला आता है वहाँ डिफरेंट कॉम्प्लेक्स सब्जेक्ट सीख सकते हैं और अपनी ज़बान से मुँह फेर लेते हैं। कोशिश करिए, थोड़ा सा हम कोशिश करें, थोड़ा सा आप कोशिश करें। अगर आपने बिल्कुल उर्दू को तर्क कर दिया तो आपके बाद जो जनरेशन आएगी वो उर्दू का अलिफ भी नहीं जानती होगी। जिम्मेदारी है कि अपनी ज़बान को बाकी रखें, बाकी रखें। पर एक मैसेज था, अगर जसारत हुई हो तो माफ़ फरमाइएगा। एक सलावात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। तो अज़ीज़ों, बात को आखिरी मंजिल पर पहुँचाते हुए कि मारिफत अहले बैत की जब बात हो रही है तो हमें खुदा की मारिफत के लिए मोहब्बत की ज़रूरत है, बग़ैर मोहब्बत के मारिफत पैदा नहीं होगी। दीन किसी जबर, किसी इल्हाद, किसी कंपल्शन का नाम नहीं है, दीन मोहब्बत का नाम है। पांचवें इमाम से किसी ने पूछा, मौला दीन की तारीफ़ क्या है? कहा, दीन की तारीफ़ क्या सिवाय मोहब्बत के भी कुछ है? अल-मुहब्बा। कहा, दीन मोहब्बत है। किससे मोहब्बत? हम अहले बैत से मोहब्बत। किससे मोहब्बत? हमारी मोहब्बत के सहारे से खुदा से मोहब्बत। हमसे मोहब्बत पैदा करो, खुदा से मोहब्बत होने लगेगी, इसलिए कि हम उसके सिफात के मजहर हैं। जब हमको देखोगे कि हम बंदे होके इतने करीम हैं तो हमारा खुदा कितना करीम होगा, हम बंदे होके जब इतने अलीम हैं तो खुदा कितना आलिम होगा। हमको देखते जाओ, खुदा को पहचानते जाओ। अजीजों, एक दहरिया इमाम के साथ के सामने आया और उसने एक अजीब सा सवाल किया। उसने कहा, मौला ये बताएं कि वजूद खुदा की क्या दलील है आपके पास? कुर्बान जाएं, ये दहरिया वो है जो खुदा का मुनकर नहीं है, ये ज़माने को, वक्त को, टाइम को, एरा को खुदा मानता है, लेकिन कह रहा है कि दलील बताइए, दलील क्या है? मौला ने फरमाया कि तू खुद वजूद खुदा की दलील है। चौंका, क्या मतलब, मैं कैसे दलील हो सकता हूं? मौला ने उसकी बात को और आसान किया, कहा यह बता, क्या तूने अपने आप को बनाया है या तुझे किसी और ने बनाया है? गौर कीजिएगा, ये मतालिब इसी दर्जगाह से हासिल होते हैं और कहीं नहीं हासिल होते। कहने का, मौला मैंने अपने आप को तो नहीं बनाया, अगर अपने आप को खुद बनाया होता तो फिर मैंने अपने आप को कुछ डिफरेंट बनाया होता, कुछ और बनाया होता, मुझे किसी और ने बनाया है। कहा, उसको किसने बनाया है? उसको किसी और ने बनाया है। यह सिलसिला जहां पे जाके खत्म होगा, अक्ल का तकाजा है कि उस आखिरी हद को माना जाए कि उसको किसी ने नहीं बनाया, उसको सब ने बनाया है। वो जात के जिसको किसी ने ना बनाया हो और वो सब को बनाए, वही तो खुदा होती है। कितनी आसानी से मौला ने वजूद खुदा की दलील अता कर दी। अजीजों, चौथे इमाम अपनी एक दुआ में फरमाते हैं कि ऐ परवरदिगार, अगर तेरा अम्र ना होता, क्या अम्र ना होता, क्या हुक्म ना होता, अगर तेरा हुक्म ना होता कि हम तुझसे दुआ करें तो हम तेरी रजा में दुआ को मदाखलत और इंटरवेंशन समझते।
परवरदिगार तूने ही हमसे कहा है कि दुआ मांगो, वरना हमारी क्या हैसियत कि हम तुझसे ये कहें कि मेरे लिए ये कर दे, यूं कर दे, ऐसा कर दे, वैसा कर दे। ये तो तेरी रजा और तेरी मशीयत और तेरे इरादे में दखल देना होता। अगर तूने हमसे दुआ के लिए ना कहा होता तो तू हमारे साथ जो करता हम सर को झुकाए रहते। क्या बलीग जुमले हैं मौला के, ये है मारिफत अहले बैत। एक जुमला और सुन लें, आज दुआ के ऊपर कुछ बात हो जाए। मौला फरमाते हैं सहीफ़े सज्जादिया में इस किताब को जरूर पढ़ें जाके। आपके पास वो किताबें मौजूद हैं कि कायनात इससे खाली है। नहजुल बलागा, सहीफ़े कामिला, सज्जादिया जिसे कहते हैं आप, जो जबूर आले मोहम्मद है। क्या फरमाया मौला ने, बड़ी गहरी बात है, इंशाअल्लाह आप महजूज होंगे। मौला फरमाते हैं परवरदिगार अगर तेरा हुक्म ना होता तो हम तेरा जिक्र न करते। समझे, कौन कह सकता है ये बात, कौन है जो मशीयत के का हम मिजाज है, जो मशीयत का मिजाज शनास है, जो मशीयत की अदाओं को जानता है। तब परवरदिगार अगर तेरा हुक्म ना होता तो हम तेरा जिक्र ना करते। क्यों? इसलिए कि हम जो भी तेरा जिक्र करें हम महदूद हैं, बंदे हैं, तेरे जिक्र तेरी शान के मुताबिक कर ही नहीं सकते। हम भला क्या जाने कि तू कैसा है, हम भला क्या जाने कि तेरी हकीकत क्या है, हम भला क्या जाने कि तू कब से है। ये तो तूने हमें जिक्र का हुक्म दिया है कि फज़कुरूनी, मेरा जिक्र करो, अज़कुरकुम, तो मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा। जब बंदा मैं अल्लाह का जिक्र करता है तो वो प्लेन तारीफ करता है, जब खुदा किसी का जिक्र करने को आता है तो हुकूमतें लग जाती हैं, उसका जिक्र कभी मिट नहीं पाता है। जब बंदा हकीर, बंदा गुनहगार खुदा का जिक्र करने आता है तो क्या जिक्र करेगा, खुदा ऐसा है, खुदा वैसा है, खुदा ऐसा है। हम कुछ कर लें उसकी शान के मुताबिक तो जिक्र कर ही नहीं सकते हैं। अज़कुरकुम, लेकिन जब खुदा किसी बंदे का जिक्र करने को आए तो कुरान कसीदा पढ़ता है कि वरफअना लका ज़िक्रक, हमने आपके जिक्र को बुलंदी अता कर दी है। अब कुव्वतें लग जाएं, पैसे लग जाएं, ताकतें लग जाएं, जाबिर हुकूमतें लग जाएं, हुसैनियत कल भी जिंदा थी, आज भी जिंदा है, कल भी जिंदा रहेगी, कोई इसे नहीं मिटा सकता, इसलिए कि खुदा ने वादा ले लिया है इस जिक्र का। बारे इलाहा अगर तेरा हुक्म ना होता तो हम तेरा जिक्र ना करते। इसलिए कि हम जिक्र कर रहे होते तेरी शान में गुस्ताखी हो रही होती। तूने ही हमें सिखाया है कि फज़कुरूनी, हमारा जिक्र करो। जब तुम हमारा जिक्र करोगे तो हम तुम्हारा जिक्र करेंगे। बंदा खुदा का क्या जिक्र करेगा जब खुदा बंदों का जिक्र करने लगे। अजीजों, शबे जुमा है ना, आप अभी कुमैल ब्रदर ने बड़ी प्यारी बातें बताई। इंसान जब अपने कब्र में जाता है तो अपने दिलों को तिक को पे हाथ रख के सोचें, आप अहले बैत की मोहब्बत लेके जाते हैं ना। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जिनकी मजलिस के लिए हम बैठे हैं, मैंने खुद इस रवायत को एक मुख्तबर किताब में पढ़ा, अल्लामा हुसैन अंसारियान की किताब अहले बैत, अर्श फर्श, अर्श नशी फर्श नशी फरिश्ते, बड़ी प्यारी किताब। आप उसमें फरमाते हैं कि जो भी ज़ियारत वारिसा को तर्क नहीं करता है, अजीजों अंदाज़ा लगाएं अपनी कद्र व कीमत का, जो भी ज़ियारत वारिसा को ज़िंदगी में तर्क नहीं करता है, हर शब जुमा मौला को याद करता है, ज़ियारत वारिसा कम अज़ कम पढ़ता है, तो उसकी कब्र में जाने के बाद खुद सराफा हज़रत अबा अब्दुल्लाह तशरीफ़ लाते हैं। आप बताएं हम कहाँ, हमारी नमाजें कहाँ, हमारे दुआ कहाँ, हमारे आमाल और अफ़आल कहाँ। गुनहगार बंदा जब कब्र में पहुँचता है तो क्योंकि वो मौला का जिक्र ज़िंदगी भर करता रहा, हम शायद कभी कभी जिक्र को भूल जाएं, मगर वो अहले बैत अतहार करीम इब्ने करीम हैं, वो नोट करते हैं कि ये ज़िंदगी भर हमको याद करता रहा, आज इसको हमारी ज़रूरत है, हम इसकी शरफ़ के लिए हाजिर हुए।
अंदाजा लगाएं, अपने अपने मर्तबे का अंदाजा लगाएं। आप अहले बैत की ज़ियारत के मुश्ताक हैं कि मौला एक बार हकीकी ज़ियारत अता हो जाए, अरे करबला की ज़ियारत हो जाए, कब्र मुतहर की ज़ियारत हो जाए, अरे इन रोज़ात की ज़ियारत हो जाए। अंदाजा लगाएं, जब मोमिन मौला की ज़ियारत का इतना मुश्ताक इस दुनिया में होता है तो रिवायत कहती है कि मौला अपने मोमिन की ज़ियारत के लिए तशरीफ ले आते। कुजा हम और कुजा हुसैन इब्ने अली हमारी ज़ियारत के लिए कब्र में आ जाए। ये ज़ियारत वारिसा का फायदा है, इस मकतब से जुड़ने का फायदा है कि जिनकी ज़ियारत के आप मुश्ताक होते हैं वो आपकी ज़ियारत के लिए कब्र में हाजिर होते हैं। और जब अबा अब्दुल्लाह कब्र में आते हैं तो रिवायत कहती है कि फरिश्ते बहुत दूर हट जाते हैं हद अदब में, और मौला कहते हैं ये मेरा ज़ाहिर है, ये मुझ पर मातम करता था, ये मेरे जिक्र में आके आंसू बहाता था, इसने फर्श अज़ा बिछाई थी, इसने मजलिस अज़ाए हुसैन बर्पा किया था, मैं इसका जामिन हूं, तू उनसे इससे हट जाओ, दूर हो जाओ। यह अजीजों मर्तबे ज़ाइर हुसैन इब्ने अली। लिहाजा हर शब जुमा ज़ियारत वारिसा को तर्क न कीजिएगा। बस अजीजों आखिरी मंजिल में आ गया, एक सलावात बर मोहम्मद व आल मोहम्मद। अहले बैत अतहार की मारिफत फितरी है, अल्लाह ने वदियत कर दी है लोगों के दिलों में, और जो इस मारिफत से मुंह को फेर लेते हैं वो दर हकीकत शरीयत और दीन और फितरत से मुनहरिफ हो जाते हैं, दूर हो जाते हैं। अब एक मसले को हल करते हुए बाब मसाइब में चले आना है। आपने मारिफत की बहुत सी बातें सुनी, अहले बैत के फजाइल सुने। अजीज़ों ये जो मारिफत है ये कुफ्फार और मुशरिकीन के हवाले से एक मसले का हल। जब अरब में कुफ्फार और मुशरिकीन से मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम इनसे सवाल किया, अल्लाह ने एक सवाल करवाया अपने हबीब के ज़रिए से, ए हबीब इन कुफ्फार से इन मुशरिकीन से पूछिए कि इस कायनात को किसने बनाया है। बहुत तवज्जो आपकी, बस आखिर कलाम। तो ये जब आप इनसे सवाल करेंगे कि किसने ज़मीन और आसमान को बनाया है तो ये फौरन बोल उठेंगे लयकूलुन्नल्लाह, अल्लाह ने बनाया है। तो इससे साबित क्या हो रहा है कि जिन्हें हम कुफ्फार और मुशरिकीन कहते हैं वहां भी तसव्वुर खुदा और वजूद खुदा से इनकार नहीं है। लेकिन फिर ये बताएं कि इन्हें कुफ्फार और मुशरिकीन क्यों कहा जाता है। अब मैं आयत पढ़ रहा हूं कि वला इन सअलतहुम, जब आप इनसे सवाल करेंगे मन खलकस समावाती वल अर्द, किसने जमीन और आसमान को पैदा किया, तो लयकूलुन्नल्लाह, ये फौरन कह उठेंगे अल्लाह ने पैदा किया। तो अजीजों सवाल ये है कि जो खुदा को खालिक मान रहे हों, अर्ज और समा का खालिक मान रहे हों, वजूद खुदा का इनकार न कर रहे हों, खुदा को तस्लीम कर रहे हों, तो फिर ये बुत परस्त क्यों हो गए। क्या वजह है कि इन्होंने बुत परस्ती इख्तियार कर ली, क्या वजह है कि अल्लाह को खालिक मानने के बावजूद ये दूसरे लोगों को खुदा के रास्ते के बीच में ले आए और अल्लाह और अपने बीच कुछ वसीलों को बना लिया खुद से। इनकी खता और इनका जुर्म क्या है, इनकी खता और इनका जुर्म यह है कि इन्होंने खुदा के बनाए हुए वसीलों को छोड़कर अपने हिसाब से अपने जहन से कुछ वसीलों को अल्लाह की बारगाह में पहुंचने का जरिया करार दे दिया। वरना अगर देखा जाए तो ये खुदा को मानते हैं कि कोई है खालिक, इन बुतों ने आसमान जमीन को नहीं पैदा किया है। लेकिन क्यों ऐसा किया इन्होंने, एक नतीजा आपके हवाले इंशाल्लाह फजाइल के नुक्ता और आपको आप महसूस होंगे इससे। वजह क्या है, पूरे अरब के और मुशरिकीन का एक मिजाज है, मुशरिकीन मक्का कुफार मक्का अल्लाह को मानने के बावजूद क्यों इन बुतों की परस्तिश कर रहे हैं, क्योंकि वो कहते हैं ले युकर्रिबूना इलल्लाह ज़ुल्फ़ा, इसलिए बीच में रखा है कि ये खुदा तक हमें पहुंचा देते हैं। अब एक जुमला आ गया तो कहते हुए आगे बढ़ जाऊं, ये आज के वहाबियों से तो बेहतर हो गए,
ये नजदियों से तो बेहतर हो गए, ये तकफीरियों से तो बेहतर हो गए कि जो कहते हैं कि किसी वसीले की जरूरत नहीं है, वसीला हराम है, सीधे अल्लाह की बारगाह में अपनी दरख्वास्त को रखा करो। ये मुशरिकीन मक्का, कुफ्रिस्तान के रहने वाले, कुफ्र में धंसे हुए लोग अगर अल्लाह के पास जाना चाहते हैं और कुछ कहना चाहते हैं तो अपने हिसाब से कुछ लोगों को चुन लेते हैं कि जो खुदा तक इनकी बारगाह तो को पहुंचा दें, इनकी दुआओं को पहुंचा दें, इनकी दरख्वास्त को अल्लाह की बारगाह में ले जाके पेश कर दें। इस लायक अपने को नहीं समझते हैं कि डायरेक्ट मशीयत से रूबरू हो जाएं। लेकिन आज का वहाबी क्या कह रहा है? कह रहा है किसी जरूरत नहीं है, किसी वसीले की जरूरत नहीं है, किसी मीडियम की जरूरत नहीं है, सीधे खुदा तक जाओ। यह वही फिक्र है जो इबलीस ने अता की थी। लेकिन ये मुशरिकीन मक्का इस लिहाज से बेहतर हुए कि वो वसीले का इंतखाब कर रहे हैं। जुर्म क्या है उनका? जिनको खुदा ने इस कायनात में अपने तक पहुंचने का वसीला करार दिया था, जिनको खुदा ने बाबुल्लाह अल्लाह तक पहुंचने का दरवाजा करार दिया था, उनको हटा के खुद से बना लिया। अगर मोमिन अहले बैत अतहार को अल्लाह तक पहुंचने का रास्ता और सिरात मुस्तकीम समझ ले तो यही वसीला ऐन तौहीद हो जाता है, और अगर किसी और को अपनी मर्जी से बना ले तो यह ऐन शिर्क हो जाता है। तौहीद क्या है? कि जिनको खुदा ने अपनी बारगाह तक पहुंचने का दरवाजा करार दिया है, बाबुल्लाह के जिनके जरिए से खुदा अता करता है, उस बाब तक आ जाओ। इसीलिए रसूल ने कहा था कि अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा। अब जिसको भी इल्म की जरूरत है, फलियातिल बाब, वो दरवाजे तक आ जाए। इसलिए कि जो दरवाजे को छोड़ के दीवार से कमन लगाता है वो चोर होता है, जो दीवार से फलांग लगाना चाहता है, जो शरीफ होता है वो दरवाजे से घर में दाखिल हुआ करता है। सलावात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। रसूल ने तमीज सिखाई थी, जब किसी के घर जाना तो दक्कुल बाब करना, दरवाजे से इंटर हुआ जाता है, दीवारों से इंटर नहीं हुआ जाता है। लेकिन क्या किया जाए कि बुग़्ज़े अली जो है वो दरवाजे तक आने नहीं देता है, तो अली का इनकार कर दिया। लिहाजा इन लोगों ने बुत बनाया। बस आखिरी बात, क्यों बुत बनाया? क्योंकि इनके मिजाज में, कुफ्र के मिजाज में यह है कि हमें कोई ऐसा चाहिए कि जो ना हमको रोके और ना टोके। समझ गए? बहुत बाशऊर मजमा है। जिसके अंदर रोकने टोकने की सलाहियत ना हो, यानी हम जो चाहें करें, अपने मर्जी का दीन खुद बना लें, जो चाहें करें, और इनको बीच में डमी की तरह रख भी दें। यानी क्या कि रिंद के रिंद भी रहे और जन्नत भी हाथ से ना छूटे, हैं? कत्ले शब्बीर भी हो और नारे तौहीद भी बुलंद होता रहे, जहरा के ऊपर दरवाजा भी गिरा दिया जाए और इस्लाम भी बाकी रह जाए। यह है पॉलिसी। जुल्म भी होता रहे और इस्लाम का सर्टिफिकेट भी हमारे पास रहे कि हुज्जतुल इस्लाम भी बने हुए हैं और जालिम भी हैं। बड़ी प्यारी बात किसी शायर ने कही है कि तुम कातिल को भी रजी अल्लाह कहते हो, मक्तूल को भी रजी अल्लाह कहते हो, ये बात आपस में कॉन्ट्राडिक्ट्री है। या कातिल नऊज़ु बिल्लाह रजी अल्लाह अगर है तो जिसको कत्ल किया गया है वो लानतुल्लाह हो जाएगा, और जिसका कत्ल हुआ है अगर वो रजी अल्लाह है तो कातिल रजी अल्लाह नहीं हो सकता। तो कातिल भी रजी अल्लाह, मक्तूल भी रजी अल्लाह, ये मुतजाद चीजें कहीं और पाई जाती हैं, मकतब अहले बैत में नहीं पाई जाती। जो कातिल है वो लानतुल्लाह है, और जिसका कत्ल हुआ है अगर वो हक पे कत्ल हुआ है तो वो अल्लाह की रहमत का मुस्तहिक है। तो इन्होंने क्यों इन बुतों को बना लिया? इसलिए कि ये टोकते रोकते नहीं है। यानी इस हद तक अरब में ये रिवाज था कि अगर हलवे का खुदा बनाया है और जा रहे हैं किसी लंबे सफर में और भूख लग गई तो उस अल्लाह को, उस इलाह को, उस हलवे के इलाह को निकाल के खा भी लिया, पेट भी भर गया, अल्लाह ताला पेट में पहुंच गया, फिर कहीं से निकल भी गए। तसव्वुर उलूहियत क्या है? कि अगर भूख लगे तो अपने बनाए हुए खुदा को खा लो। जाहिर सी बात है किसी अरब का दिमाग इतना खराब नहीं था, पढ़े लिखे लोग थे, अपने अपने वक्त के बहुत बड़े शुआरा में उनका शुमार होता था। 7 ऐसे अशआर लिखे थे, ऐसे कसीदे लिखे थे जो सब मुअल्लकात कहलाते हैं, जो काबे की दीवार पर टंगे हुए थे, जिनका पूरे अरब में कोई जवाब नहीं था। लेकिन जब कुरान नाजिल हुआ और इन्ना अतैना कल कौतर, ये तीनों आयतें लगाई गईं, तो उन्होंने अपने कसीदों को पीछे कर लिया, कहा मा हादा कलामुल बशर, ये बशर का कलाम नहीं हो सकता।
तो बुतों को क्यों, जहां रख दीजिए रखे हुए हैं, ठोकर लगा दिए लौट जाएंगे, मैदान जंग में ले आइए टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे, मैदान से भागेंगे नहीं, बुत भी मैदान छोड़ेंगे नहीं, बुत टूट जाएंगे। अब मैं अजीजों आपके आपको नतीजा हवाले कर रहा हूं और मसाइब की तरफ आ रहा हूं। रसूलुल्लाह ने बहुत कोशिश की कि यह मिजाज बदल जाए, खामोश को मान लो, जो बोलता हो उसे छोड़ दो, बड़ी कोशिश की ये मिजाज बदल जाए, तबीयतें बदल जाएं, ये कुफ्र और शिर्क का मिजाज कि जो रोके और टोके उसको न मानो और जो न रोके टोके, जो खामोश रहे उसे ले लो। लेकिन जाने से पहले रसूलुल्लाह ने एक ऐलान बड़ा जरूरी किया, इन्नी तारिकुन फीकुम अस्सकलैन, मैं तुम्हारे दरमियान दो गरा कद्र वजनी चीजें छोड़े जा रहा हूं, एक मेरी किताब जो खामोश है, जो न रोकती है न टोकती है न बोलती है न हाथ पकड़ती है न तंबीह करती है न एडवाइस करती है, खामोश किताब है। दूसरे मेरी इतरत बोलते हुए अहले बैत जो जगह जगह पे इस्लाह करेंगे, हिदायत करेंगे, रोकेंगे टोकेंगे, मिजाज कुफ्र और शिर्क जो अभी तक दिलों में पैवस्ता था वो उभर के सामने आया और एक मर्द शकी ने आवाज दी कि हस बोना किताबुल्लाह, हम खामोश को ले लेते हैं, बोलते को छोड़ देते हैं। सलावात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। मिजाज में जो था कि खामोश को लेने की आदत थी, तो किताब खुदा को कहा ये किताब खुदा हमारे लिए काफी है, हमें अहले बैत नहीं चाहिए, इसलिए कि अहले बैत रोकते हैं टोकते हैं बोलते हैं हिदायत करते हैं पकड़ते हैं इंसाफ करते हैं इस्लाह करते हैं मुआशरे को सही रास्ते पे चलाते हैं, ये रोकेंगे टोकेंगे हम अपने मर्जी का अपने नफ्स का दीन फॉलो नहीं कर पाएंगे। लिहाजा कुरान को ले लो, जिस तरह चाहे तफसीर करो, इसको नैजे पे टांग दो ये खामोश है, इसको जला के राख कर दो नऊज़ु बिल्लाह ये खामोश है, इसको पैरों के नीचे ले ये खामोश है, इसको उठा के ताक पे रख दो ये खामोश है, इसको गर्द के हवाले कर दो ये खामोश है, कभी हमें टोके ही गा नहीं। इसीलिए रसूलुल्लाह ने ऐसे टीचर्स को हवाले किया था कि जो किताब बोलती नहीं है इसको बोलते हुए उस्ताद चाहिए। लेकिन मुशरिकीन मक्का की सिफत के मिजाज में था कि खामोश को इख्तियार कर लो, लिहाजा कुरान को ले लिया, अहले बैत को छोड़ दिया। सलावात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। मैंने आपकी बहुत समा खराशी की, आज शब जुमा वो अजीम रात कि जिसमें मलाइका नाजिल होते हैं, अरवाह मुमिनीन आती हैं, और यकीनन अजीजों अहले बैत अतहार के मानने वाले इस दुनिया में आज़ाद होते हैं। अहले बैत अतहार ने जो मारफत खुदा आपको अता की है, ये मारफत खुदा और ये दीन और शरीयत जो फितरत की बुनियादों पर, फितरी बुनियादों पे है, ये इंसान को आज़ाद करता है। अगर अल्लाह से इंसान दूर हो जाए तो उसको लगता है कि वो आज़ाद हो गया, फ्री हो गया, उसकी ज़िंदगी में कोई दखल नहीं है, कोई दीन नहीं है, कोई खुदा नहीं है, वो बिल्कुल आज़ाद है जो चाहे करे। लेकिन अगर आप गौर करें इस बात में तो वो आज़ाद नहीं है, जितना ज़्यादा वो खुदा और शरीयत और दीन से अपने आप को दूर करता चला जाता है वो उतना ज़्यादा अपने नफ्स का ग़ुलाम बनता चला जाता है, वो उतना ज़्यादा अपनी नफसानी ख्वाहिशात में जकड़ता चला जाता है। यहाँ तक कि किसी मशहूर फिलासफर ने बड़ी प्यारी बात कही कि मॉडर्न सोफिस्टिकेशन इंसान को सफोकेट करने लगता है, सोफिस्टिकेशन ब्रीड्स सफोकेशन। जितना ज्यादा अल्लाह से, दीन से, शरीयत से, आईन से, फितरत से इंसान दूर होता चला जाता है और अपने रुखे हयात को अल्लाह की तरफ न फेर के शैतान की तरफ फेर लेता है, इंसान गुलाम बन जाता है। अजीजों अहले बैत ने इंसान को आजादी अता की, अल्लाह ने अपने दीन के जरिए इंसान को हुर्रियत सिखाई, यानी हर इंसान को हुर बनाने को कहा। मैं आगे बाब मसाइब में हमें उसका तस्किरा करना है कि जो पहले गुलाम था और अबा अब्दुल्लाह के करम और फजल से हुर दिलावर बन गया। हुर क्या था? ये वही शख्स तो है जो 1000 की फौज के साथ इमाम के साथ साथ चल रहा है कि इनको करबला न जाने दें। अजीजों वो वक्त आया कि जहां पर इमाम का लश्कर और हुर का लश्कर रुका हुआ है, इमाम ने
حر کے اندر موجود وحدت اور توحید کی چنگاریوں کو ہوا دی اور اپنے محبت کی چنگاریوں کو ہوا دی. کچھ سوال کر رہے ہیں مولا جس سے حر کے اندر دبی ہوئی آزادی اور انسانیت کو ابھار رہے ہیں. کہا حر کیا تو میرے پیچھے میرے ساتھ نماز پڑھے گا یا تو اپنی نماز الگ پڑھائے گا؟ حر نے جواب دیا ابا عبداللہ جب آپ موجود ہیں تو آپ کے پیچھے نماز پڑھوں گا. یہ پہلی منزل تھی کہ حر کے اندر کی انسانیت اور آزادی جاگ رہی ہے. اگر وہ حسین ابن علی کے پیچھے نماز پڑھنے سے انکار کر دیتا تو اس کی جہنم پکی ہو چکی تھی. اس نے یہ بتا دیا کہ مجھے ذرا سی ہدایت کی ضرورت ہے, میرے نفس و جان میں محمد و آل محمد کی محبت ہے, یہ ظالم کا غلبہ ہے جو میرا ظاہر ایسا دکھائی دے رہا ہے, ورنہ میں حسین ابن علی کی قیادت سے منہ نہ موڑتا. حسین ابن علی نے نماز پڑھائی. عزیزوں, تاریخ کا وہ جملہ مجھے یاد آ رہا ہے کہ مولا اس کریم بادشاہ کا نام ہے کہ جس نے فقط حر کے لشکر کو پانی نہ پلایا بلکہ یہاں تک روایتوں میں ہے کہ مولا نے جناب عباس کو آواز دی, کہا بھیا عباس دیکھو حر کے لشکر والوں نے پانی تو پی لیا اور مجھے دکھ رہا ہے کہ یہ سب سیراب ہو چکے ہیں, لیکن ذرا جانوروں کے پاس بھی چلے جاؤ, ان کی زبانیں باہر نکلی ہیں. اب جناب عباس و علی اکبر و قاسم و اون و محمد ارے پانی کے مرتبان لے کے جانوروں کے پاس آئے. حسین ابن علی نے رہتی دنیا تک اسلام کا ایک میسج پہنچایا کہ وہ دین کیوں کر ظلم پر ہوگا کہ جو جانوروں کا اتنا خیال کرے. ایک جملہ ارشاد فرمایا, کہا بھیا عباس جب تک ہر جانور ارے تین بار پانی پی کے اپنے منہ کو نہ ہٹائے تو مرتبان کو ہٹانا نہیں. عزیز و روایت کہتی ہے کہ اتنا سیر ہو کے پانی پیا جانوروں نے کہ جب ان کے سامنے تشت کو لایا جاتا تھا تو وہ منہ کو پھیر لیتے تھے. ہائے ابا عبداللہ کے پاس کتنا پانی تھا, میں دست ادب جوڑ کے کہوں گا ارے مولا کچھ پانی تو بچا لیجئے, اس لیے کہ سات محرم کے بعد ارے قحط عام ہوگا, ایک ذرہ ایک پانی بھی ایک بوند پانی بھی خیمے میں نہ آ پائے گا. ارے بچے العطش کی صدا بلند کر رہے. عزیزوں, یہ العطش کی صدا اتنی زیادہ بلند تھی اور دلوں پہ اتنا چوٹ لگا رہی تھی کہ وہ حر جو کل تیار تھا جنگ کے لیے کہ حسین کو لے کے ابن زیاد کے پاس جاؤں گا, رات بھر ٹہلتا رہا. وہ آوازیں بلند ہیں کہ حر کا بیٹا باہر آیا, کہا بابا آج کے سے پہلے میں نے آپ کو اتنا پریشان کبھی نہ دیکھا, ارے آپ تو کمانڈر ان چیف ہیں, بڑے بہادر اور دلیر ہیں, لیکن کیا وجہ ہے کہ آپ کے چہرے پہ عجیب طرح کی ایک ڈر اور وحشت پایا جاتا ہے؟ ارے اتنا پریشان تو میں نے کبھی نہ دیکھا. حر نے بیٹے کے ہاتھ کو پکڑا, خیام حسینی سے قریب ہوئے, کہا سنو کیا تمہیں آواز نہیں آتی ہے؟ ارے حسین کے معصوم بچے, ہائے پیاس ہائے پیاس, اگر حسین حق پہ نہ ہوتے تو یہ آوازیں بلند نہ ہو رہی ہوتی. عزیزوں, دس محرم کو حر نے ایک فیصلہ کیا, جنت و جہنم کا فیصلہ ہو گیا. حر پہلے جہنم کے پاس تھا, سرعت سے رفتار کو طے کیا, ابا عبداللہ کی ولایت کے قلعے میں آ گیا اور جنت کی طرف قدم بڑھائے. اپنے جرم کا اندازہ ہوا کہ میں نے حسین کو کربلا میں لے کے آیا ہے. بس اپنے جرم کا جو اندازہ ہوا تو بیٹے سے کہا, ارے میرے لال میرے ہاتھوں کو پشت سے باندھو, میرے آنکھ پہ پٹی باندھو اور مجھے اسی طرح ابا عبداللہ کے پاس لے چل. ارے آپ دیکھیں عزیزوں, جب انسان بیدار ہو جاتا ہے تو حریت کی منزل پہ آ جاتا ہے. یہ انسان کی بیداری اور آزادی ہے کہ وہ ادھر وہ آزاد ہوتا ہے, ادھر غلامی اہل بیت میں داخل ہو جاتا ہے.
اجرکم علی اللہ, خدا آپ کو کسی غم میں نہ رولائے سوائے غم مظلوم. دو جملے اور زحمت کو تمام کر رہا ہوں, میرے پاس طاقت نہیں ہے کہ مصائب حر پڑھوں بے اتمام حجت کے لیے کہ یہ پرسا زہرا قبول کریں. یہ وہ راتیں ہیں, یہ وہ ایام ہیں عزیزوں کہ جتنا چاہیں روئیں, ہاں یہ موقع دوبارہ نہ ملے گا. ہم سال بھر محرم کا انتظار کرتے ہیں کہ ایام عزا آئیں اور ہمارے گناہ دھلنے لگیں, ہم امام حسین سے قریب ہونے لگیں, لیکن یہ راتیں اتنی تیزی سے گزر جاتی ہیں کہ ہم ان راتوں کو درک نہیں کر پاتے. عزیزوں ہر چلا اب بیٹا ساتھ ساتھ ہے, جب خیام حسینی کے قریب آئے تو ہر نے ایک عجیب جملہ کہا, کہا بیٹا مجھے گھوڑے سے اتار دو اور حسین ابن علی کی بارگاہ میں اس طرح چلو کہ جیسے کوئی مجرم درگاہ میں جاتا. اب بیٹے نے اپنے ہاتھوں کو جوڑا, ہر کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں, فرماتے ہیں بیٹا بتاؤ کون آ رہا ہے, مجھے قدموں کی آواز آ رہی ہے. اب جو بیٹے نے بتایا تو ہر منہ پیٹنے لگے, کہا بابا اب عبداللہ خود آئے. حسین کا جملہ عزیزوں سن سکیں گے, ارے دل پہ چوٹ لگے گی. کہا اے حر میں حسین تیرا استقبال کرتا ہوں, تیری ماں کو مبارکباد دیتا ہوں, اس نے تیرا نام حر رکھا تھا, مگر حر میں تیرا امام, ارے شرمندہ ہوں تجھ سے. جب دو محرم کو ملاقات ہوئی تھی تو میں نے تجھے پانی پیش کیا تھا, ارے حسین کی غربت ایک قطرہ آب نہیں ہے کہ میں تجھے پہ سیال. پروردگار ہمیں رونے کی طاقت عطا کر, ابا عبداللہ کے غم کو درک کرنے کی طاقت عطا کر. عزیزوں میں نے زحمت کو تمام کیا, حر نے اپنے منہ کو پیٹا, مولا ارے یہ نہ کہیں میں حاضر ہوا ہوں آپ پر جان قربان کرنے کے لیے, ارے پہلے میرے بیٹے کو اجازت دے دیں. حسین نے اجازت دیا, حر کا لال آگے بڑھا, ہنگامے قتال, دشمنوں کی صفیں الٹ رہی ہیں کہ ناگا آواز آئی بابا آخری سلام. حر نے چاہا کہ بڑھ کے بیٹے کی میت پہ پہنچے, حسین نے حر کو روک دیا, نہیں نہیں حر, ارے جوان بیٹا تڑپ رہا ہے تم دیکھ نہ پاؤ گے. میں دست ادب جوڑ کے مولا کی بارگاہ میں کہوں گا مولا ارے حر کو تو روک لیا کہ کڑیل جوان کا لاشا نہ دیکھ پائے, ہائے آپ نے کیسے دیکھا اکبر, ارے خاک پیڑی رگڑ رہا ہے, سینے میں برچی ہے, کس طاقت سے آپ نے برچی کو نکالا ہوگا, کس طاقت سے اکبر کی لا کو اٹھایا ہوگا. واہ حسین. سیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون انا للہ و انا الیہ راجعون رزم بقضائه و تسلیما لامره. بار الہ ہماری اس مختصر سی عزا کو قبول فرما, اے کریم ان آنسوؤں کو رومال سیدہ میں جگہ دے دے. یا اللہ اہل بیت کے صدقے میں ہمارے تمام گناہان کبیرہ و صغیرہ کو بخش دے. اے کریم بالخصوص ان گناہوں کو جو بلاؤں کے نزول کا سبب بن جاتے ہیں اور جو امام کی معرفت اور نصرت سے روک دیتے ہیں. اے کریم مشاہد مقدسہ مقامات عالیہ کی حفاظت فرما, بالخصوص جناب زینب و جناب سکینہ سلام اللہ علیہا کے روزوں کی حفاظت فرما. اے کریم حزب اللہ اور مجاہدین شیعہ کی حفاظت فرما, حکومت اسلامیہ ایران اور ہمارے تمام فقہا اور مراجع کی حفاظت فرما. اے کریم اس کائنات میں جہاں جہاں بھی مؤمنین و مؤمنات عزاداری میں مشغول ہیں ان کی جان و مال و عزت و آبرو کی حفاظت فرما. یا اللہ آئی ایس آئی ایس اور تمام دہشت گرد تنظیموں کو نیست و نابود و برباد کر. پروردگار
ہمارے مؤمنین جو پاکستان میں ہیں، بحرین میں ہیں، عراق میں ہیں، جن کی سب سے زیادہ جانیں اہل بیت کی راہ میں جا رہی ہیں، ان سب کو ظلم اور شدت اور بربریت سے محفوظ رکھ۔ پروردگار ہم سب کو عزائے حسینی میں خلوص عطا کر، بار الہ ہمارے امام کے ظہور میں جلد از جلد تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے انصار و اعوان میں شمار فرما۔ آپ عزاء سے گزارش ہے، ایک مرتبہ سورہ فاتحہ، تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر جملہ مؤمنین و مؤمنات، جناب طاہر مومن صاحب اور وہ مؤمنین و مؤمنات جو اب اس دنیا میں نہیں ہیں اور اس مجلس میں آتے تھے، اور جناب توکل سید توکل حسین صاحب کی روح کو ایصال فرماتے ہیں۔